तो दोस्तों हमारा जो ब्रोकन फ्लैक्स था एलसीडी का वो जुड़ चुका है। तो चलिए हम इसको चेक कर लेते हैं। ये देखिए डिस्प्ले आ चुकी है। ये देखिए दोस्तों हमारी टच भी जो है चल रही है। टच जो है वर्किंग है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग।